हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड, इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं लेजर लाइट सिक्योरिटी अलार्म सिस्टम। इसको कैसे बना जाता है इसकी पूरी डिटेल इस वीडियो में, तो इस वीडियो का अंत तक जरूर दिखेगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर ले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।